हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि कैसे आप बिना मोबाइल के शॉप पे जाके जाके अपने मोबाइल के पिकर को आप कैसे क्लीन कर सकते हैं एक सेटिंग की मदद से। आपको दुकान पे भी जाने की जरूरत नहीं है, पर जितनी धूल गर्दा मिट्टी होगी वो बाहर निकल आएगी। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। तो सिंपली हम सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद नीचे में स्क्रॉल करेंगे दोस्तों। आप देख रहे हैं अभी ओरिजिनल सेटिंग पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे देखिए, एक है क्लियर स्पीकर। क्लियर स्पीकर पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं दोस्तों, इस पे क्लियर स्पीकर पे हम आ गए हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, जितना अंदर में धूल मिट्टी है दोस्तों सब बाहर निकल जा रहा है। बहुत अच्छा वर्क करता है और अपनी धूल मिट्टी को बाहर फेंक देगा। वीडियो कैसी लगी हो, अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए दोस्तों। प्यार से बनाइए गए। हमेशा